Assalamu alaikum, my dear students, level 6. This is your maths unit and I'm your teacher Tazeen Akbar. Level 6, today now we are going to start our new chapter, new topic, polygons. So first of all, you have to make the title page of final term. And after that, we are going to start exercise 11C. 11A and 11B, we already done in our quarterly test. Now in the final term we are going to solve exercise 11C. In 11C we are going to discuss polygons. First of all, what is polygons? The definition of polygons, polygons means many angles, two dimension, a closed figure. So the definition of polygon is, a polygon is a closed plane figure with three or more side line segment as its sides, okay, made up of three or more side line straight lines are exactly two sides that meet at a vertex. The side does not cross each other, okay, does not cross each other. These are the examples of polygons, okay. Level 6, these all are the examples of polygon. इसमें कोई भी लाइन किसी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करी, मीन्स क्रॉस नहीं करी, तो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ पॉलीगॉन. लेवल 6, कैन यू टेल मी द स्टार इज द पॉलीगॉन? स्टार जो है वो पॉलीगॉन है? नो, बिकॉज उनकी लाइन जो है वो आपस में एक दूसरे को क्रॉस करती हैं, दैट्स वाई स्टार इज नॉट द पॉलीगॉन. Yes, after polygon we have a regular polygon. The definition of regular polygon is, a regular polygon with all side equals and all angles are equal. Okay, all sides are equal and all angles are equal, so it is called the polygon. The sum of the angles of a polygon with n side, jiski n side means numbers of side hame na pata ho, to hum unhe kya kehte hain? N side. तो n इज n साइड, द फॉर्मूला ऑफ n साइड, द सम ऑफ द एंगल्स ऑफ पॉलीगॉन्स ऑफ n साइड इज इक्वल टू 180 मल्टीप्लाई बाय n माइनस 2. n इज द नंबर्स ऑफ साइड, माइनस 2 डिग्री. ओके, सो आफ्टर दिस रेगुलर पॉलीगॉन, आर दीज द रेगुलर पॉलीगॉन? नो. व्हाई? बिकॉज ऑल द साइड आर डिफरेंट लेंथ एंड ऑल द एंगल्स आर डिफरेंट. सबकी डिफरेंट लेंथ हैं और सब डिफरेंट एंगल्स हैं, दैट्स वाई इट इज नॉट अ रेगुलर पॉलीगॉन. बट दीज आर द पॉलीगॉन्स. ठीक है, ये पॉलीगॉन्स हैं बट रेगुलर पॉलीगॉन्स नहीं हैं. येस, आफ्टर पॉलीगॉन्स एंड इट्स साइड्स, ट्राइंगल. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव अ ट्राइंगल. ट्राइंगल अ थ्री साइडेड पॉलीगॉन. थ्री साइडेड पॉलीगॉन्स होते हैं, थ्री साइड्स होते हैं, थ्री एंगल्स होते हैं. ओके, द सम ऑफ द एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल इज इक्वल टू 180 डिग्री. यू ऑल आर नो दैट द इंटीरियर एंगल ऑफ द सम ऑफ द इंटीरियर एंगल ऑफ अ ट्राइंगल इज इक्वल टू 180 डिग्री. ट्राइंगल, आफ्टर ट्राइंगल क्वाड्रिलेटरल्स. क्वाड्रिलेटरल्स आर ऑल्सो द पॉलीगॉन्स. द फोर साइडेड पॉलीगॉन, द सम ऑफ द एंगल्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल इज इक्वल टू 360 डिग्री. स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रेपीजियम, रोम्बस, काइट, दीज ऑल आर द क्वाड्रिलेटर. वी ऑलरेडी डिस्कस इन अवर इन एक्सरसाइज 1B. ओके, नाउ द सम ऑफ द इंटीरियर एंगल्स ऑफ द इंटीरियर एंगल्स ऑफ द क्वाड्रिलेटर इज इक्वल टू 360 डिग्री. After quadrilateral we have pentagon. Pentagon, a four sided polygon, the sum of the angles of pentagon is equal to 540 degree. Okay, level 6, this is the regular polygon, pentagon, and this is the irregular pentagon. Why it is regular? Because all sides are equal length and all angles are equal, and this is the irregular because all sides are not different length. ठीक है, all sides are the different in length. Okay, after pentagon we have hexagon. Hexagon, a six sided
पॉलीगॉन, सिक्स साइड पॉलीगॉन जो होता है, द सम ऑफ द एंगल्स ऑफ हेक्सागॉन इज इक्वल टू 720 डिग्री द रेगुलर, ये हमारा रेगुलर हेक्सागॉन एंड दिस इज द इररेगुलर हेक्सागॉन बिकॉज ऑल साइड्स आर इक्वल इन दिस, द लेंथ ऑफ द ऑल साइड्स आर डिफरेंट. After hexagon, heptagon. Heptagon means, heptagon is seven-sided polygon. The sum of the angles of heptagon is 90 degree. Okay, 900 degree, sorry. The sum of the angles, the sum of the interior angle of heptagon is equal to 900 degree. Okay, 900 degree ka inka wo hota hai, interior angle. These are the regular polygons, regular heptagon, and this is the irregular heptagon. Okay. Now octagon. Octagon and eight-sided polygon. The sum of the angles of an octagon is 1080 degree. 1080 degree. The sum of the interior angle is equal to some 1080 degree. नाउ एन साइडेड पॉलीगॉन्स. अब हमारे पास, जैसे हमें पता चल गया है कि हमारे पास फाइव जो होगा उसका हमारे पास इंटीरियर एंगल, पेंटागॉन का इंटीरियर एंगल इतना होगा, जो है हमारा क्वाड्रिलेटरल का 360 होगा, ट्राइंगल का 180 डिग्री होगा, ऑक्टागॉन का 1080 होगा, हेप्टागॉन का 900 होगा, तो अब अगर हमारे पास एट के बाद नाइन साइडेड आ जाए, 10 साइडेड आ जाए पॉलीगॉन, 11 साइडेड पॉलीगॉन आ जाए, तो डिफरेंट साइड्स आ जाए, तो हम उसके लिए हमने फॉर्मूला जनरेट किया. व्हाट इज़ द फॉर्मूला? फार्मूला ऑफ एन साइडेड पॉलीगॉन, द सम ऑफ द मेजर ऑफ इंटीरियर एंगल ऑफ एन गॉन इज इक्वल टू n-2 मल्टीप्लाई बाय 180. द सम ऑफ द एक्सटीरियर एंगल्स ऑफ एन गॉन इज इक्वल टू 360. एक्सटीरियर एंगल, जो भी हमारा एक्सटीरियर एंगल होता है वो कितने डिग्री का होता है, 360 डिग्रीज का जो सम होता है किसी भी पॉलीगॉन का, वो हमारा क्या होता है, 360 डिग्री होता है. और ठीक है, सबका इक्वल होता है लेकिन हमारे इंटीरियर एंगल सबके डिफरेंट होते हैं. ओके जी, इंटीरियर एंगल्स के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है, बट द एक्सटीरियर एंगल्स हर पॉलीगॉन का, चाहे वो ट्राइंगल हो, चाहे वो क्वाड्रिलेटरल हो, चाहे वो हमारा पेंटागॉन हो, हेक्सागॉन हो, एक्टागॉन हो, ऑक्टागॉन हो, वो उन सब का हमारे पास जो एंगल होता है वो सम जो होता है एक्सटीरियर्स क्या होता है, मैं आपको बताऊं. एक्सटीरियर एंगल्स कौन से होते हैं, ये बाहर जो एंगल्स बन रहे होते हैं ना, ये बाहर वाले एंगल्स, दीज आर कॉल्ड द एक्सटीरियर एंगल. और इंटीरियर एंगल मैंने आपको बताया था पहले भी क्लास में कि इंटीरियर मींस जो इनसाइड जो फिगर जो एंगल्स बन रहे होते हैं, दीज आर कॉल्ड द इंटीरियर एंगल्स. ठीक है, तो हमारे एक्सटीरियर एंगल का जो सम होता है वो हमेशा 360 डिग्री होता है, और इंटीरियर एंगल के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है n-2 / 180. ओके, लेवल 6. Hope you all have understood this topic, polygons. Now after next unit we are going to discuss, we are going to solve exercise 1C. So hope you all have understood this topic or this video. Now take care. Allah Hafiz. Till the next unit. Allah Hafiz, level 6.